तो चलो देखते हैं अमेज़न से टिकट कैसे कैंसिल करते हैं और कितना काट लेता है, चार्ज करता है कैंसिल का। तो हमें अमेज़न पर जाना है। उसके बाद अमेज़न पे वाला ऑप्शन पर जाना है। उसके बाद ट्रैवल। अभी आपको ट्रेन सेलेक्ट कर लेना है, जिसका टिकट बना है उसको सेलेक्ट कर लेना है। हाँ हम अभी आप देख सकते हैं, हम पूरा ले लेते हैं। नेटवर्क थोड़ा स्लो है इसलिए। तो ये कामाख्या टू गाजियाबाद देखे, चलिए इसका काम कर लेते हैं। उसके बाद कैंसिल बुकिंग। ये टिकट सेलेक्ट किया, रिव्यू कैंसिलेशन। ये देखिए फायर ट्रैवल लिया तो 760 रुपये, लेकिन रेलवे का चार्ज 120, उसके 640 रुपये वापस कर रहा है ये। तो कैंसिल टिकट। तो ये कन्फर्म कैंसिलेशन कैंसिल हो रहा है। यह सक्सेसफुल कैंसिलेशन सक्सेसफुल। ये जो पेमेंट है 3 से 5 दिन के अंदर अंदर आ जाएगा। उसे तो ऑर्डर डिटेल्स बुकिंग कैंसिल, रिफंड बिफोर कैशबैक, ड्यूरेशन 640 रुपये।